हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल साजिद डेंटिंग पेंटिंग जयपुर। आज की इस वीडियो में मैं आपको मर्सिडीज़ CLA 200 की डेंटिंग पेंटिंग का वर्क दिखाने वाला हूं। देखिए टांगे इसकी दोनों लेगें साइड में मुड़ चुकी हैं। मर्सिडीज़ बेंच एक्सीडेंट गाड़ी देख सकते हैं। ये सब खुल चुका है, इसका एयर बैग वगैरह। हम इसको रिपेयर करेंगे, डेंट करेंगे इस गाड़ी को, पेंट डालेंगे, फिर आपको दिखाते हैं। ये स्टीयरिंग पड़ा हुआ है इसका, ये फ्रंट ग्रिल है। देखिए जिसकी हालत एक्सीडेंट से सारे एयर बैग खुल चुके हैं इसके। ये देखिए इसके एयर बैग फट चुके हैं यहाँ से, सेफ्टी फीचर सारे निकल चुके हैं इसके। सेफ्टी फीचर्स के एयर बैग होते हैं, सब निकल गए हैं। छत डैमेज है, देख लीजिए। रिपेयर होने के बाद की वीडियो मैं आपके पास में दोबारा डालूंगा, अभी आप देखिएगा। ये मर्सिडीज़ बेंच का काम कर रहा हूँ मैं, एक्सीडेंट काम। और ये मेरे हेल्पर हैं, अमन भाई, ये कर रहे हैं। अब देख लीजिए, कीजिए अमन भाई। आगे से कुछ सवाई पूरा टाइम नंबर सब खींच रहा है। एक्सीडेंट काम होता है इस तरह से। देखिए बाकी वीडियो आपको कल देता हूँ। आप देख सकते हैं मर्सिडीज़ CLA 200 का डैशबोर्ड है, जो एक्सीडेंट के बाद में इसके एयरबैग फट गए हैं। यहाँ से हम इस गाड़ी को रिपेयर करेंगे और इसमें से दोबारा इसको रिपेयर करेंगे, ताकि ये कम कॉस्ट पे कस्टमर को रिजनेबल काम हो जाए। आप देख सकते हैं ये मर्सिडीज़ CLA 200 का डैशबोर्ड है, जिसे रिपेयर करने जा रहे हैं हम। इसका एयरबैग साइन देखिए फ्रेंड्स, ये वही गाड़ी है जो मैंने एक्सीडेंट तैयार की थी। आप देख सकते हैं ये रोड पे है। किन्हीं कारणों से मैं आपको नंबर नहीं दिखा सकता इसके, जो व्यक्तिगत कारण है। आप देखिए यहाँ से एक्सीडेंट की, ये कितना बढ़िया काम है इसका। आप देखिए पूरी गाड़ी वापस रिपेयर हो गई है और रोड पे है। अगर आप अपनी लग्जरी कार में डेंट पेंट का काम करवाना चाहते हैं या एक रफ एस्टीमेट लेना चाहते हैं तो कृपया दिए हुए नंबर पर संपर्क करें। साजिद डेंटिंग पेंटिंग जयपुर। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।